मैं स्नेहलता इंटोदिया आपके सामने एक नया वीडियो लेकर आई हूँ आँख पर फुंसी और मुंह पर पिंपल्स के बारे में। थोड़ी सी तुअर की दाल के दाने लेकर उसमें थोड़ा पानी मिलाकर सिल पट्टी पे अच्छे से घिसकर वो पानी फुंसी और पिंपल्स पर लगाने से फुंसी और पिंपल्स बहुत जल्दी ठीक हो जाते हैं। ये 4-5 दिन करने में ही फुंसी और पिंपल्स में फ़र्क पड़ जाता है। फुंसी और पिंपल्स के बारे में मैं आपको एक और इलाज बताना चाहती हूँ। अपनी इंडेक्स फिंगर को हथेली पर रब करके, गर्म होने तक रब करके फुंसी और पिंपल्स पर लगाने से फुंसी और पिंपल्स बहुत जल्दी ठीक हो जाते हैं। ये दिन में 4 बार करना है। मैं आपको खांसी के बारे में एक इलाज और बताना चाहती हूँ। दाड़म के छिलके को काट कर इसको फ्रीज में रख देवे छोटे टुकड़े कर और जब भी किसी को खांसी चलती हो तब ये टुकड़ा मुंह में रखे तो जल्दी से खांसी में आराम मिलेगा। या फिर ये टुकड़ों को सुखा कर भी आप यूज कर सकते हैं।